दोस्तों नमस्कार, मैं विनेश कुमार AWPL का डायरेक्ट सेलर। आज आप लोगों के बीच में बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट के साथ आया हुआ हूँ और मैं बताऊंगा उस छोटे से प्रोडक्ट के बारे में जो हमारे जीवन के लिए कितना कारगर है। आइए बात करते हैं उस प्रोडक्ट की। ये है साथियों हमारा कप डॉग। ये कप डॉग क्या करता है, हमारी खांसी की समस्या को दूर करने का काम करता है। मैंने यहाँ लिखा है, सामने आप देख पा रहे होंगे कप डॉग। कप डॉग क्या, खांसी का दुश्मन। ये खांसी को जड़ से खत्म करने का काम करता है। चाहे किसी भी प्रकार की खांसी हो, XYZ जितनी भी खांसी होती हैं, सारी खांसियों को समाप्त करने का काम करता है। ये है खांसियों का दुश्मन कप डॉग प्रवाहिक वाल, जो AWPL संस्था ने बनाया है। प्रोडक्ट देखने में बहुत छोटा है, लेकिन इसके काम बहुत बड़े बड़े हैं साथियों। यदि आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपको महसूस होगा, आपको पता चलेगा कि वास्तव में ये जो प्रोडक्ट है वो कितना कारगर है। आइए बात कर लेते हैं इसके अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट पड़े हुए हैं, क्या क्या पड़ा हुआ है और वो किस किस काम में आता है साथियों। बात करते हैं हम क्या क्या इंग्रेडिएंट है। ये जो खांसी का दुश्मन है उसमें क्या क्या पड़ा हुआ है जो खांसी को नष्ट कर देता है। जिससे हमारा सबसे पहला है एल्वा। एल्वा का मतलब समझ रहे हैं आप? एल्वा है मतलब एक तरीके से ये हमारी सफेद इलायची। सफेद इलायची जो है वो आप लोगों को पता होगी किस काम में आती है। आपको नहीं पता तो मैं बताता हूँ। ये हमारी जो दमा होती है, सांस बढ़ती है, और जो खांसी होती है बार बार, कहने मतलब गले को तल करने का काम करती है, तर करने का काम करती है। खांसी ना उठे उसको, जो समस्या है हमारे गले में, उसको दूर करने का काम करती है। एल्वा मतलब सफेद इलायची, छोटी वाली इलायची, है ना। ये हनी, हनी का मतलब शहद। साथियों शहद क्या है? शहद आपको पता है हर जंगल में आजकल तो दुकानों पर भी खूब बिक रहा है। तमाम कंपनियों का, हमारे AWPL का बहुत अच्छा शहद आता है। ये क्या करता है, खांसी और गले की जो खराशें होती हैं उनको दूर करने का काम करता है शहद। यदि हम खांसी के टाइम पर अगर गुनगुने पानी में शहद डाल के यूज करते हैं तो वो मोटापे को भी घटाता है, प्लस हमारी खांसी की समस्या को भी दूर कर देता है। हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट है वो है बासा। बासा क्या काम करता है? बासा एक ऐसा मतलब औषधि है हमारी जो सांस को फूलने से रोकती है। हमें सांस ना फूले हमारी, उसमें बहुत ज़्यादा आराम करती है। अगला प्रोडक्ट है हमारा, उसमें अभी औषधि है अपमार्गा। साथियों अपमार्गा क्या है? जो हमारे गले में, अपमार्गा एक ऐसी औषधि है जो हमारे गले में दिक्कत होती है, किस चीज़ की पता है? सांस फूलने की। स्वतंत्र जो श्वसन तंत्र है हमारा, मतलब सांस लेने में बहुत दिक्कत होती है, गले में दर्द होता है, उसको दूर करने का काम करता है। जो श्वसन तंत्र में हमारे विकार फैल जाता है उसको ठीक करता है हमारा अपमार्गा। साथियों अगला इंग्रेडिएंट हमारा पीपली। पीपली क्या करता है, हमारी बॉडी में जो खांसी होती है, खांसी के कारण जो बुखार हो जाता है और जो सांस लेने में हमें दिक्कत होती है, उसको दूर करने का काम करता है हमारा पीपली। अगला हमारा इंग्रेडिएंट है साथियों सौंठ। सौंठ सभी के घरों में मिल जाएगी, पीपली वगैरह मिल जाएगी। सौंठ क्या होती है साथियों, आप देखो सब्जियों में डाल दें, जो हमारे गले में सूजन हो जाती है उसको दूर करने का काम करती है सौंठ। हमारे गले और शरीर दोनों में कहीं पर भी अगर कोई सूजन होती है तो जो हमारी सौंठ होती है हमारे मसालों में पड़ी हुई, वो हमारे सूजन को दूर करने का काम करती है। अगला हमारा इंग्रेडिएंट है साथियों मुलेठी। मुलेठी क्या करता है? ये एक एंटीऑक्सीडेंट है। जो मुलेठी है उसका एक एंटीऑक्सीडेंट है और ये क्या करता है, खांसी व गले के दर्द को दूर करने का काम करता है। अगला हमारा नागरमोथा। नागरमोथा क्या है? ये सूखी खांसी को दूर करने का काम करता है। कहने का मतलब है कुछ लोगों के लिए टीबी वाली खांसी होती है, किसी को काली खांसी होती है, किसी को कुत्ते वाली खांसी होती है, जिसे बोलते हैं कुक्कड़ खांसी, है ना। तो ये क्या करता है, सूखी खांसी को दूर करने का काम करता है। अगला हमारा है शोभलता। शोभलता क्या करता है? ये सांस और दमा की जो समस्या होती है, मतलब जो सांस उखड़ती है किसी व्यक्ति की, खांसते खांसते सांस उखड़ने लगती है, पंखा उखड़ जाता है, उस सांस की समस्या को दूर करने का काम करता है हमारा शोभलता। अगला है हमारा दालचीनी। आपको पता है दालचीनी हमारे मसालों में मिल जाती है। ये क्या करता है, गले में जो फीलिंग हो जाता है, खांसी होती है, कफ वाली खांसी होती है, बदहजमी होती है व्यक्ति को, उसको दूर करने का काम करता है हमारा दालचीनी। साथियों हमारा अगला है इंग्रेडिएंट वो है कंताकरी। क्या है? कंताकरी। कंताकरी क्या करती है? खांसी को तो दूर करती है, जो सांस की समस्या होती है उसको भी दूर करती है, सांस लेने में जो दिक्कत होती है उसको भी दूर करती है। अगर कफ वाली खांसी जो होती है उस कफ वाली खांसी को भी ये दूर करने का काम करती है हमारी कंताकरी। अगला है हमारा लौंग। लौंग क्या करती है हमारी, आप सभी को पता होगी लौंग का क्या काम है। हमारी लौंग होती है वो हमारे जो खांसी के साथ बलगम आता है उस बलगम को रोकने का काम करती है। हमारे
सांसों के साथ जो मुंह में से बदबू मारती है उसको भी ठीक करने का काम करती है, और जो सांस की बीमारी होती है उसको भी ठीक करने का काम करती है। और किसी किसी को आपने देखो कुत्ते वाली खांसी हो जाती है, जो धां धां धाएं खांसता रहता है व्यक्ति, उसको भी एक ठीक करने का काम करती है। इसे कुकर खांसी बोलते हैं। साथ ही उसको लेने का तरीका है सुबह शाम 10 ml गुनगुने पानी से। और मैं आशा करूंगा आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो साथियों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों।